this facility is given by Skype itself. There is no required any application. So within 30 days, whenever you want, you can watch that. Okay, ready? Ready. Okay, so have you written that all notes? I have written. Great, Amit? Yeah. Oh, nice. So let me open first. Okay, should I open or you would repeat that? So I'll explain that. Anybody? Hello, yes? Yeah. You may speak out so that I'll repeat that. If you have written, if there is any mistake, I'll correct that. Apologize. SB means somebody. I have written short form SB. Yeah. So to apologize to somebody. Somebody. Means kisi se maafi mangna. Kisi se maafi mangna. Yes. Right, Amit? Right. Okay, so you speak, Amit, you need to speak also, so that it will be repeated. Yeah, please. Apologize to somebody. Yeah. Forgive. Yeah. Forgive. R we don't use, you can say forgive. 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 Forgive means? Kshama karna. Yeah, so see, both words are very parallel and opposite to each one. So, ek means maafi mangna, ek means maafi karna, kshama karna, right? So, apologize is the word when you are making any mistake or you have done something or you feel like you have not done good. Aapko laga ki maine acha nahi kiya uske saath. So you go there and you apologize to him. So usko laga ki nahi yaar, he is a good boy or isne apologize kiya mere. Right, next. Get angry. Yeah, get angry. Means? Gussa hona. Yeah. It happens like if you are doing something in against to somebody, so he or she might get angry. Right, Amit? Right. So get angry get means annoyed. Yeah. Get angry means gussa hona and annoyed. Annoyed means naraj hona. Annoyed. Okay. Yeah. Get annoyed. Hota hai na ki आपने कुछ ऐसा कर दिया और somebody had done something for you, तो कभी कभी हम annoyed हो जाते हैं, नाराज हो जाते हैं. That is called get annoyed. Next. Make somebody understand. Means किसी को समझना. Samjhana, Amit. Samjhana. Yeah, so like I'm telling you something, I have written something or you both are not getting. So what will happen? I'll make you understand. I will make you understand so that you will get to know what does that mean actually. So that is called make somebody understand. Understand. Yeah, understand. Yeah. Samajna. Achha, understand means samajna. Understand. Understand means samajna. Yeah, I got it or I'm understanding it. Right. Get somebody's point. Yeah, is. Apostrophe is. Hota hai na, Ram's cow. Sam's Ram ka guy likewise. So, get somebody's point. Right. Suppose I am trying to make you understand. I have given something
or either you are getting or not getting, I don't know, right? So I will ask, are you getting my point? Aap meri baat samajh rahe ho? Right. So that is called get somebody's point. Kisi ki baat samajhna, kisi ki baat manna. Harass. Yeah, next is harass. Harass means, you know, very well. If anybody harassing you, that is called satana, mansik roop se. They are harassing you. Okay, yes. Any Amit or Hakeem, any doubt in any word, please ask me. Okay. Next is embarrass. Yeah. Next is embarrass. So embarrass means yes. So it happens many of times. Somebody devil-minded people try to embarrass somebody. Right. This is not good way, but somebody do that. Somebody does that. Make fun somebody. Yeah. Make fun of somebody. Yeah. Poke fun at somebody. Yeah. So make fun of somebody means sometime it happens. Like there are so many friends. और समवन इज वीक, कुछ लोग कमजोर होते हैं और कुछ होता है, तो व्हाट हैपेंस इन द सेंस ऑफ हंसने के सेंस में हम उसका मजाक बना देते हैं कभी कभी, राइट? वी क्रिएट सच थिंग दैट वी स्टार्ट लाफिंग एट समबडी, दैट इज कॉल्ड मेक फन ऑफ समबडी. सक या फाइन? सेक. सेक या सेक या और फायर. So suppose you are working somewhere in organization, you are doing well, but sometime what happens, your performance is not good. Your performance means aap jo kaam kar rahe hain, right? Your performance not going well, so management need to think about your, you know, job. Or if still you are not doing well, they have given you warning, still you are not doing well, they need to sack you or they need to fire you. मतलब नौकरी से निकालना. हाँ. Recruit. Yeah. Recruit. Recruit. Means भर्ती करना. हाँ, आपने सुना होगा कि अभी इतने हजार सैनिकों की भर्ती निकली. जस्ट टेक एन एग्जांपल फ्रॉम यू नो फोर्स. सो पीपल आर गोइंग देयर, दे आर रनिंग, दे आर डूइंग हाई जंप, लो जंप, दिस ऑल थिंग. इफ यू गेट सक्सेस और यू नो ऑल दोस क्राइटेरिया मेट विथ यू, यू आर बीइंग रिक्रूटेड. आपको रिक्रूट किया जाता है. तो रिक्रूट मीन्स भर्ती करना, आपकी भर्ती हो गई. अपॉइंट नियुक्त करना. अपॉइंट. सो नियुक्त करना. अपॉइंट. सो यू हैव एनी डाउट अबाउट रिक्रूट और अपॉइंट? एनी डाउट? नो. राइट. सो भर्ती करना मींस यू आर हायर्ड, आपको हायर किया गया. और अपॉइंट मींस आपको किसी पोस्ट पे भेज दिया गया, वहां पे अपॉइंट कर दिया गया, आपको नियुक्त कर दिया गया. राइट. लाइक सम कंपनी, सम ऑर्गेनाइजेशन हैज मेनी ब्रांच, right? 1, 2, 3, 4. So they have to decide where they are going to appoint you. So you are going to be appointed. Retrench. I mean retrench. Yeah, retrench. Retrench. Yeah. What happens sometimes, company know it going benefit. The organization you are working for is not going in, you know, benefit, not in gain. So he has to take some, you know, a strict action in case of reduce some burden. Kuch burden kam karne ke liye usko a strict action lena padta hai. Us case mein kya karta hai? Wo chhatni karna shuru karta hai logon ko. Chhatni matlab naukri se nikalna shuru karta hai. So that is called retrench. Forget. Forget.
yeah, this is very simple. Forget, you know. Yeah. Yeah. Next. Flatter. Yeah. Flatter. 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 A very, very good word. Flatter is very nice word. मतलब चापलूसी करता। Yeah, I have seen some people meet in my while I was working. Or you must have seen, आप लोगों ने भी देखा होगा। Somebody they are not much talent, but they are very good flatterer, right? So they always keep flattering to their boss, somebody in office. ऐसे कुछ लोग होते हैं ऑफिस में, they start to flattering to boss to save their job. ऐसा होता है ना वो? पूरा चापलूसी करते हैं, चमचा बने रहते हैं, they are trying to flatter to boss so that boss should be happy. Boss happy रहता है, खुश रहता है ऐसे बंदों से. कभी उसके बारे में शिकायत कर दिया, कभी उसके बारे में कर दिया, और बॉस के सामने अच्छा बना रहता है. यस सर, यू आर वेरी गुड, यू आर वेरी नाइस. यस सर, जी सर. दैट इज कॉल्ड फ्लैटर. क्रिटिसाइज मीन्स किसी की आलोचना करना, राइट? You can see nowadays in election, all opposition party keep criticizing to opposition party. Expose means you had some, yeah, you have something. ये meaning तो कल भी थी. Expose. Yeah. Okay, let it be. So expose means you have something secret, right? You have something secret, or somebody usko expose kar deta hai. Means that is not secret now. That has been exposed. Expose or impose. Impose. Yeah, impose. Impose lagu karna. Yeah, impose means lagu karna. Like Indian government has announced something कि कल से गैस पे या कल से पेट्रोल पे एक रुपए किराया, एक रुपए बढ़ जाएंगे या एक रुपए कम हो जाएंगे, ऐसा होता है ना. So what happens? The 1 rupees price is imposed, लागू हो जाती है. आजकल क्या लागू हो चल रहा है? आजकल तो new rules I haven't seen, but अभी एक रूल लागू हुआ था किसान को माफी हुई थी कर्जा. गवर्नमेंट हैज इम्पोज्ड सम रूल एंड गिवन रिलीफ टू ऑल फार्मर ऑफ सम, शायद मध्य प्रदेश में हुआ था ऐसा. एमपी अरे आजकल इलेक्शन वाले हैं, आचार संहिता लागू हो गई है. हाँ आचार संहिता हैज बीन यू नो इम्पोज्ड. यू आर राइट, इट हैपेंस इन ईच इलेक्शन. ही इज राइट. इम्पोज है ना, नहीं है? हाँ हाँ है. वेरी नाइस एग्जांपल, या वेरी नाइस एग्जांपल, राइट? वेरी नाइस एग्जांपल. टॉर्चर. टॉर्चर अत्याचार करना. या टॉर्चर मींस अत्याचार करना शारीरिक रूप से. यू कैन सी व्हाट हैपेंस थाने में, क्या होता है कि पैसे दे के लोग गलत आदमी गिरफ्तार करवा देते हैं, और दे अगेन पेइंग मनी टू पुलिस. पुलिस को पैसे देते हैं कि आपको मार मार कर उससे बुलवा लेना है, गलत सही, राइट? कि हाँ तुमने ही किया है चीज. दे आर टॉर्चरिंग टू से रॉन्ग थिंग. इवन ही नॉट यू नो विक्टिम, बट दे वांटेड हिम टू बी विक्टिम. सो पुलिस वाज टॉर्चरिंग हिम. पुलिस टॉर्चर कर रहे थे. एनी सेंस यू कैन यूज दैट. टॉर्चर मीन्स शारीरिक रूप से सताना, और ठीक है, परेशान करना. Are you getting my point? Yes. So suppose I'm telling you anything, I'm trying you both to make understand, or in between I realize like Amit or Hakeem is not consciously watching to me or listening, so I'm in doubt. So in that case I can say, oh, are you getting my point? Aap meri baat samajh rahe ho? Got it. Yeah, so you reply like, got it. Right. So these all words that I have given to you are very useful.
वेरी यूजफुल मीन्स दिस ऑल कम्स इन डे टू डे यूज. राइट. ओके व्हाट इज दिस? दिस इज अ वाटर बॉटल. हकीम हकीम या वाटर बॉटल. ओके व्हेन अमेरिकन पीपल विल से दिस, द अमेरिकन पीपल बोलेंगे कि ये क्या है, वो पता क्या water. कहते हैं? वाटर बॉटल. वाटर बॉटल. वाटर बॉटल. वाटर बॉटल. सो टी कन्वर्टेड इन टू डी. राइट. टी. आई एम वेरी हैप्पी लाइक यू बोथ नो दिस ऑल थिंग्स. आई एम रियली लकी फॉर दैट. ओके सो दिस इज वाटर बॉटल. एंड व्हाट इज दिस अमित? व्हाट इज दिस? कैप. या सो दिस इज कैप. This is water bottle and I am losing this cap. I am losing this cap. Or now I have removed this cap. Yeah. So खोलना का मतलब कुछ लोग open भी कह देते हैं, चल जाता है, not an issue. I opened the cap, I closed the cap. But इसको हम ऐसे भी कर सकते, क्योंकि see, I am getting it tighten and getting it losing. Right. So sense is like I'm losing it, tightening it, or now I remove that. Right. Or now what is this? I am pouring the water. P O U R. No. Pouring. Pour means dalna. Pour. Right. So जब ऊपर डालते हैं water तो उसको pour कहते हैं. P O U R. Pour water. राइट. और जब पानी डालते समय कुछ गिर जाता है बाहर, छींटे कुछ बाहर गिर जाते हैं, उसको स्पिल कहते हैं. एस पी आई एल. स्पिल. यू आर स्पिल वाटर. या यू स्पिल्ड वाटर मतलब पानी नीचे गिर. हाँ, पानी के छींटे नीचे गिर गए. ओके सो मुझे जब कहना था कि मुझे मुझे प्यास लगी है तो मैं क्या बोलूंगा? या मुझे प्यास बुझानी है. मुझे प्यास बुझानी है. आई हैव टू क्वेंच माई थर्स्ट. ए वर्ड लिखवाया हूँ क्या मैं? क्वेंच माय थर्स्ट. हाँ लिखो, लिखवाया है. दैट्स व्हाई अमित वाज लाफिंग. सो प्यास बुझाना मींस क्वेंच द थर्स्ट. क्यू यू ई एन सी एच. क्वेंच. क्वेंच द थर्स्ट. या ऐसे कुछ लोग ड्रिंक द वाटर कहते हैं, बट अब यहाँ पे मैं बोलूंगा प्यास प्यास बुझानी है तो यहाँ कंफ्यूज हो जाएगी, ड्रिंक वाले फंस जाएंगे कि व्हाट दैट इट मींस. ड्रिंक तो ठीक है, वाटर पीना है, बट प्यास बुझानी है. सो क्वेंच द थर्स्ट मीन्स प्यास बुझाना. राइट. बट somehow आई कैन ऑल्सो यूज दिस वर्ड. मुझे इंग्लिश की प्यास बुझानी है. आई हैव टू क्वेंच माई थर्स्ट ऑफ इंग्लिश. बट ज्यादातर पीने के सेंस में ही आता है, बट यूज कर सकते हैं आप, कोई बड़ी बात नहीं है. राइट. ओके सो ओके आई विल डू वन एक्सरसाइज. अभी एक छोटा सा एक्सरसाइज करेंगे, आप लोग रिपीट करना. हकीम आप पहले बोलना. ठीक है, मैं बोलूंगा तो बोलना, पहले देखना ध्यान से. राइट. दिस इज माय राइट हैंड. आई हैव. राइट. आई हैव फोर फिंगर इन राइट हैंड. स्पीक आउट. This is my right hand. I have five finger in my. Five fingers. Actually, एक से ज़्यादा होता है, तेज़ हो जाता है. Right. I have. Five finger. I have. This is my right hand. I have five finger in. In my hand. In my right hand. Right. In my hand. Yeah, five fingers. Amit. This is my right hand. Yeah. I have five I fingers. Have
आई हैव फाइव फिंगर्स इन माई हैंड. यस. आई लिफ्ट माई राइट हैंड. आई लिफ्ट माई राइट हैंड. सो लिफ्ट मीन्स उठाना. उठाना. आई लिफ्ट माई राइट हैंड. My right hand. And I put down my right hand. And put down my right down. Hand. Yeah, I put down my right hand. Right. Okay. एक फिर से बोलो. हाँ. This is my right hand. This is my left hand. This is my left hand. My hand. I. Yeah. This is my left hand. I have five fingers in this leg. I have five fingers in my hand. Yeah. I use my finger to hold something. I use my finger to hold something. Hold something. I use my finger hold something. Yeah. Likewise, you say I hold this pen. Hota hai na pen. It is helping. So my fingers helps to hold something. एक मिनट ब्रेक. एक मिनट रुकना. एक मिनट. Okay, so you may write if anything you find like it is for better to write, you may write that. Okay, done. Done, Amit? Okay, done. Okay, right. So my finger helps me to hold something. Say that. Hakeem. Yeah. My fingers help me to hold something. My finger helps me to hold something. Yeah. Fingers. My fingers. Fingers yeah. help something. Yeah, you know, these S, singular or plural, are very important while speaking. We miss a lot of time because when we start to speak anything, we miss that things like singular or plural. But if we learn that from initial S, so later we are not gonna to miss that, right? Likewise, this is my ear. Right. This is my ear. Yeah, I have two ear. I have two ear. I have two ears. I use my both ears to hear anything. I use my both ears to hear anything. Yeah, Amit. Amit. Yeah. Say that. Are you downloading anything? आप आपकी तरफ से कोई रिकॉर्डिंग चल रही है? हाँ. Yeah. Okay. So this will be available here in our chat group. For 30 day, within 30 day, you may use that. You can watch that. Right. Okay. So I have two ears. I think. No, he is receiving call. Okay, not an issue. Right. Likewise. Okay, so now say I have
one nose. I have one nose. I use my nose to breathe. I use my nose to breathe. Yeah. To inhale or to exhale? Inhale or exhale? Exhale. Yeah. Inhale मतलब सांस लेना और exhale मतलब सांसों को छोड़ना. Inhale, exhale. Yeah, सांस लेना और see these all small things. Suppose sometime we know inhale, already. Yeah, inhale मतलब लेना और exhale मतलब छोड़ना. छोड़ना. Yeah, would you like to know meaning? Actual meaning of inhale? I know exhale. E X. Let me see one minute. Inhale. And exhale, exhale, exhale. मतलब inhaler, inhale, inhale and exhale. Exhale. Right. exhale, inhale or exhale, right? So you have seen like in morning people do alom vilom, right? Inhale, exhale, right? So in morning time you can do that exercise, or while doing that learn this meaning, means you know already, just remember that so that later on it is in your mind. Most of thing doesn't need to write, but when it happens physically we can learn that. So physically is more good way to learn the things, right? Hakeem, yeah, what is called kangi karna, kya kehte English mein? Apply the no combo. Only comb. I comb my hair. I comb my hair. Amit? I comb my hair. Yeah, I comb my hair. और थोड़ा deep में भी जाना चाहते हैं, जैसे बाल काफी उघने हैं और काफी उलझे हुए हैं और आप कंघी कर रहे हैं, तो you can say like I ran comb in my tangled hair. Tangled मतलब उलझा हुआ. Right. Tangled means उलझा हुआ. So I ran comb in tangled hair. Right, yeah. और tangle का यूज हम और भी बहुत जगह कर सकते हैं, जो भी चीजें उलझा हुआ है. Like my bed is all tangled up. Right, मेरा बेड जो है सारे उल्टे पलटे हो रखे हैं, टेंगल हो रखे हैं एक साथ. Right, so tangle means उलझा हुआ. So I comb hair. Yeah, I comb hair. Right. When do I do that? When we go and take bath. Okay, स्नान करना का जब कहते हैं कि मैं स्नान कर रहा हूँ या करने जा रहा हूँ या करता हूँ, तो we have to say take a bath. Take a bath. Yeah. So I wake up in the morning at 5 a.m. and go to bathroom. I wake up in the morning. At 6 a.m. Okay, aram se. Pehle Hakeem, fir Amit. I wake up in the morning at 6 a.m. and go to washroom. Say that. Hakeem. I wake up in the morning at 6 a.m. and go to the bathroom. Yeah, Amit. I wake up in the morning at 6 a.m. Yeah. And go to washroom. Washroom, huh? Yeah. I splash water on face.
आई स्प्लैश वाटर ऑन द फेस स्प्लैश वाटर ऑन द ऑन द ऑन फेस फेस आई हैव गिवन दिस वर्ड मीनिंग स्प्लैश वाटर ऑन फेस नो नहीं नहीं अच्छा आगे आएगा आगे आएगा स्प्लैश वाटर ऑन द फेस मींस पानी के छींटे मारना चेहरे पे स्प्लैश वाटर या स्प्लैश वाटर आई हैव वर्ड मीनिंग इट विल कम लेटर अराउंड इन वन और टू डेज राइट आई ब्रश माय टीथ आई ब्रश माय टीथ राइट I brush my teeth. Clean my tongue. The purpose of brushing, you may go in more deep, right? I clean my teeth. So the purpose of to brush is to clean the teeth. Right. Okay. And then I get freshen up. And then I get fresh up. Then get up. Then I get fresh up. Then I get fresh up. Yeah. And then so, I get pressed up. Then I right. I go to outside for jogging. I go to outside for jogging. Yeah, for jogging. Oh. Right. I take a long walk. I take a long walk and running. Long walk. And morning. Yeah. I run for 3 kilometer. I run for 3 kilometers. 5 kilometer you can, but you have to be in practice. If you are in practice, you can. Yeah, and practice. Okay. I do push up 200. I do push up 200. Yeah, I do push up 200 and 300, whatever you know, how much you do, you know very well. You I do extent. Push up, yeah. Right. I do weight lifting. I do weight lifting 25. Okay. Right. I do weight lifting. Yeah. Weight lifting में जिसको उठाते हैं ना परम जिसको. I do weight lifting मतलब वजन को उठाना. हाँ. Weight lifting. और खुद को उठाना. खुद कहाँ उठ रहे हो आप? चिनअप बोलते हैं ना उसको. चिनअप. Chin, this is chin. Chin up. Okay, there might be some word. There is so many word for one, meaning. And then I come back to home. And then I back come to home. Yeah, then I then come I back. Back. Then I to home. Come back to home. Right. I come back to home. Yeah. I take bath. I take bath. I take bath. Okay, so how much water you spend to take bath? One bucket, two bucket? Two bucket enough. Okay, Amit. मैं तो shower खोल लेता हूँ, पता ही नहीं चलता. Yeah, so there are two way. He is taking shower, right? So he yeah, there is no idea because he is not measuring that. मतलब उसको नापना तोलना को मेजर करते हैं, right? So he is not measuring that. So and Hakeem use or spend around 2 bucket of water, right? To take bath, right? And at that time we use shampoo or we use soap. Yeah. Right. Both are used. Both. Shampoo and soap. Not at a Both time. Do you use daily? Shampoo is not for daily. I don't think so. No. I don't yeah. use daily bath. I use 2 days. Yeah. Nah, I use. Okay. So shampoo is not for daily. Shampoo we use, we give gap for 1 day, 2 day. Amit, do you do so? Daily. You do shampoo daily? Yeah. Oh really? Why so? बाल गंदे हो जाते ना जल्दी बाल गंदे ना गंदे से मतलब नहीं है
आदत हो गई है, यूज कर रहा हूँ, लगाना है तो लगाना है. ओके, सो पर्पस ऑफ शैम्पू इज टू क्लीन द हेयर, राइट? सो जनरली मोस्ट ऑफ पीपल डोंट यूज ऑन डेली, दे गिव गैप वन डे टू डे. इफ आस्क टू मी, आई हैव नॉट मच हेयर नाउ, बट आई गिव गैप फॉर टू डे अराउंड वन टू टू डे, दैट इज इनफ, राइट? ओके, एंड देन वी हैव ब्रेकफास्ट. And then we have breakfast. Then you have breakfast. एक बीच में हम पूजा भी करते हैं. I missed that. So we go for worship, right? And then go for breakfast. Worship. Yeah, we do worship. And then go for pray. Go to breakfast. Yeah. Okay. So now come to the right point. What do you take for breakfast? I'm aha. repeat. Amit get point. I believe Hakeem is not getting. What do you take for breakfast? Oh, okay. Right. So we take piping hot. Piping hot. I potato paratha. I take puri sabzi. पूरी सब्जी, राइट? दैट्स ऑल राइट. सो यू टेक यू नो वेजिटेबल एंड पूरी इन ब्रेकफास्ट, राइट? आई टेक पूरी एंड सब्जी फॉर ब्रेकफास्ट, राइट? बट आई वॉन्ट टू लर्न दैट सेंटेंस दैट आई हैव गिवन, दैट इज वेरी लेंथी, राइट? दैट इज Yeah, that is like I take piping hot milk with paratha stuffed with potato. Stuffed with potato. Right, Amit? Yeah, right. This is like you were laughing. इसीलिए फंस रहे थे. I take piping hot paratha stuffed with potato. I take piping hot milk along with paratha. Yeah, yeah, right. Piping hot milk with potato for breakfast. Yeah, that one I was missing. I take piping hot milk, you know, stuffed with piping hot milk paratha stuffed with potato. Yeah. So this is how piping hot paratha stuffed with potato for breakfast. Yeah, stuffed with. स्पाइनेज, इट वॉज इन माइंड बट मैं सोच रहा था कुछ दूसरा नहीं होता. स्पाइनेज, आई टेक पाइपिंग हॉट मिल्क अलोंग विद पराठा स्टफ्ड विद स्पाइनेज. स्पाइनेज, या सो सी हाउ डज इट हैपन. इफ वी डोंट यूज इट एस्केप फ्रॉम माइंड, वी नो स्पाइनेज, वी ऑल नो स्पाइनेज, बट सम टाइम इट हैपेंस लाइक कुछ दूसरा भी हो सकता है. स्पाइनेज मीन्स ऐसा होता है माइंड में, राइट? देयर आर सो मेनी थिंग. सो स्पाइनेज मीन्स पालक. सो नाउ वी ऑल वांट गोइंग टू फॉरगेट स्पाइनेज, राइट? और यू नो स्पाइनेज इज गुड फॉर आवर आई साइट, राइट? स्पाइनेज इज गुड फॉर आवर आई साइट. आई साइट लोग कहते हैं कि right. So you may repeat that. You may repeat that. Spinach is good for eyesight. Is good for eyesight. Spinach is good for eyesight. Good for eyesight.
एंड एंड somebody used to say like in the morning when you walk barefoot means without shoes or without slipper on grass where a splash of water you can see if you walk on that you get eyesight better ऐसा होता है ना हाँ कुछ लोग कहते हैं so in the morning when you walk barefoot on grass right without so उसकी बूंद है उसकी बूंदे यू कैन से द वाटर ड्रॉप कह सकते हो उसकी बूंदे कह सकते हो राइट राइट सो इट इज आल्सो गुड फॉर आवर आईसाइट आईसाइट या राइट एंड या नाउ अ डे मींस नाउ अ डेज मतलब आजकल Nowadays, people are very lazy. Nowadays, people are very lazy. Nowadays, people are very lazy. They wake up late in the morning. And as a result, you can see there, you know, stomach bulging out. Yeah, they are getting flesh. They are getting flesh. Yeah, stomach is bulging out. Yeah, right. So you know, मजे की बात क्या है? The interesting fact is when they get more fat, then they go to walk. Right, Amit. When people get more flesh, more weight, you know, the weight is, or fat is the main reason for any disease. So, when you get fat, you get I any disease. Disease means bimari. Bimari. Yeah. That's great. Please keep asking. If anything we don't know, we can ask. What does that means? Amit, are you there? Yeah. Okay, so disease means bimari. So when they get disease or they go to doctor, you can repeat. So, you know, we will be conversing. When they get disease, then he goes to doctor. Disease, then he gets doctor. Then he goes to doctor. Then he goes to the doctor. And then doctor suggest them to take a morning walk. Then doctor suggest that go to morning walk. Yeah. So you must have seen. आप लोगों ने भी देखा होगा, right? Yeah, right. Yeah. You must have seen many people जो जब तो सो के मजे लेते थे, right? It means long ago काफी पहले they used to sleep while in Hindi के साथ नहीं while के दौरान right के दौरान so long I think के साथ no why I asking no that's right so long ago They used to sleep till long hours. पहले वो काफी लंबा सोया करते थे, but now when he or she get disease, now they are going outside to walk. Right? Sound काफी कभी कभी आ रहा है. I don't know from where it is coming. Right? I think by grass. नहीं मेरे घर फैन नहीं चलाता इसलिए मैं आई डू नथिंग ओके एनीवे सो राइट आप लोगों ने ऐसा देखा होगा कुछ लोग मजबूरी बस बाहर जाते हैं सुबह दे आर इन वेरी यू नो लेजी मोड और ऐसा लग रहा है कि समबडी हैज यू नो सजा दी जा रही है राइट या समबडी तो फिजिक वही पनिशमेंट या पनिशमेंट
सो दैट बिकम्स पनिशमेंट. हाँ, या हकीम. somebody fourth या एक्चुअली मेरे को वर्ड आ नहीं रहा पीछे लात मारने का, मैं चाह रहा था रिटेन करना. राइट, इट सीम्स लाइक समबडी हैज गिवन हिम पनिशमेंट टू गो आउटसाइड. राइट, सो इसीलिए दैट यू नो इज दैट इज व्हाई व्हाई वी हैव टू मेंटेन आवर हेल्थ. That's why we have to maintain our health. अमित, Our health. फिर से अमित, बोलिए, फिर से बोलिए. दैट इज वाई दैट That इज is वाई why वी हैव टू we मेंटेन have to आवर हेल्थ. maintain our health. Health या हाँ बॉडी. या हेल्थ इन बॉडी. हेल्थ मीन स्वास्थ्य, हिंदी इज ए स्वास्थ्य. राइट, हेल्थ का स्वास्थ्य हो गया, बॉडी का शरीर. हाँ एक, हाँ बॉडी का शरीर, टारगेट इज सेम. राइट, इधर यू से बॉडी और यू से हेल्थ. सो जब आप बाहर जाते हो, व्हेन यू गो आउटसाइड, आई लव टू वॉच सच आउटसाइड पीपल. या आई लव टू वॉच सच पीपल. राइट, जो जो कि मजबूरी में जाते हैं. द पीपल गोज बाई हेल्पलेसली, वो मजबूर हो जाते हैं इसलिए बाहर जाते हैं. पीपल हैज गो मजबूरी. मजबूरी हेल्प क्या? हे, हेल्पलेस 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 इस कंपल्सन या कंपल्सन. कंपल्सन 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 मजबूरी ना. कंपल्सन कंपल्सन लेट मी सी. कंपल्सन मजबूरी है. कंपल्सन इज मजबूरी. आई हैव टू डू माय लेट मी सी. कंपल्सन कंपलसरी वाला, वो तो जरूरी वाला कंपलसरी है. कंपलसरी तो मैंडेटरी वाला हो गया ना. कंपल्सन हाँ इन माय इन कंपल्सन नॉट एन इशू, वी आर हियर. सो लगे हाथ सही कर लेंगे हम. हाँ कंपल्सन विवशता होता है. राइट, व्यवस्था इट इज माय कंपल्सन. हाँ ये मेरी या व्यवस्था है. माय विवशता कंपल्सन मतलब, हाँ बड़ा ही शुद्ध हिंदी है. राइट, विवश हो जाना, हेल्पलेस हो जाना. राइट, तो नाउ दे आर इन कंपल्शन मोड, वो विवश हो गए हैं. क्या राइट, दे हैव टू गो आउटसाइड. या फिर हाँ या फिर दे हैव टू गो आउटसाइड. राइट, दे हैव हैव टू टू गो गो आउटसाइड. राइट, ओके. सो आई अगेन लाफिंग. It happens when we see if earlier they used to go outside in morning. यदि हमारा सी if our routine are good from childhood, बचपन में होता है हम क्रिकेट खेलते हैं, we play क्रिकेट, क्रिकेट हम गिल्ली डंडा खेलते हैं. गिल्ली डंडा खेलना क्या होता है इंग्लिश? टिप कैट. यस, प्ले टिप कैट. कैट या वेरी गुड. टिप आपको एक पॉइंट मिलते हैं. राइट, कैट या यू पता, गेट या वन. बंदे को पता भी नहीं है गिल्ली डंडा होता क्या, फिर भी रट्टा मार दिया टिप कैट पे. ना, ही मस्ट बी नो. नहीं पता नहीं होगा. आई यूज्ड नहीं, टू आई उस दिन यूज्ड तो बोल टू रहे थे मुझे पता नहीं है गिल्ली डंडा. नहीं, राहुल बोल रहा था शायद. नो राहुल, या टिप है राहुल. आई यूज्ड टू प्ले प्ले टिप कैट का टिप प्ले कैट. टिप कैट बट नो लगा नाउ गाना दरी. या इट हैपेंस इन चाइल्डहुड इफ यू आर लिविंग इन अ विलेज एरिया. इन ऑल एरिया वी दिस इज फेमस वन. राइट, क्रिकेट तो बाद में आया, क्रिकेट कम लेटर. क्रिकेट में लोग क्रेजी हो गए. नाउ बट नाउ देस पीपल नॉट इंटरेस्टिंग इन आउटसाइड गेम. वी आर इंटरेस्टिंग इन मोबाइल फेसबुक इन सोशल मीडिया. यस या यू आर वेरी राइट. चाइल्ड पीपल
Yeah, you are very right. You know, Amit, nowadays people are not active by physically. They are not going to play tip cat, not going to play cricket, football, खो-खो, right? There are so many things at that time we used to play. But तो इसलिए अब देखो ना, they are wearing specs, goggles, right? मोटी मोटी शीशे वाली. If you, if गूगल you, yeah, if you wear that, you cannot watch anything. Right, so this is why, गूगल इससे yeah, तो लाता नहीं. so nowadays the all things are available on phone, right? और मैंने ऐसे भी लोग को देखा, इतना उसमें लीन हो जाते हैं, दे कीप डाइविंग. मेरा स्कोर इतना हो गया, आई हैव मेड दिस मच अ स्कोर. अमित, डू यू प्ले वीडियो गेम? या ऑफ कोर्स ज्यादा ओके, सो डू यू मेक अ स्कोर? अंदर तक नहीं घुसता उसमें. ओके, सम टाइम, इट मींस यू डू सम टाइम, हाँ सम टाइम, पहले राइट? खेलता था COC, अब हो गया पबजी. ओके, या देयर काइंड्स ऑफ, या कैन यू लिव विदाउट विदाउट फोन? कैन यू लिव टू ओके, डेज विदाउट फोन? ओके, अ वेरी राइट, वेरी गुड क्वेश्चन. इट्स बिकम अ वेरी कंपल्सरी. आई टेल यू, जब मैं फोन को घर पे छोड़ के जाता हूँ पार्क में, राइट, तो वाइफ कहती फोन क्यों छोड़ रहे हो? देन आई से हर, यार कभी कभी ऐसा लगे कि मैं फ्री हूँ, राइट? सम टाइम या वी शुड बी लाइक वी आर फ्री, अदरवाइज ईच पीपल, ओ माई गॉड, ईच पीपल आर होल्डिंग फोन इन देयर हैंड एंड वॉकिंग, राइट? समबडी इज यू नो यूजिंग दिस फॉर पर्पसफुली. कुछ लोग इसको पर्पसली यूज कर रहे हैं कुछ काम है, बट काफी लोग, कभी कोई फोन आ जाए, कोई व्हाट्सएप आ जाए, कोई यू नो फेसबुक आ जाए, सो वी हैव टू वॉच दैट, राइट? इट हैपेंस. बट नाउ देर आर सो मेनी एप्लीकेशन दैट इज वेरी मच इन यूज, आप उसको यूज कर सकते हो. लाइक आई टेल यू, मेरे फोन में एप्लीकेशन, इनबिल्ट एप्लीकेशन है, इट विल शो यू जब हमारा, मैं कितना स्टेप चल लिया, राइट? मैं कितना स्टेप चल लिया, इट कीप काउंटिंग. कौन हाँ, मैक्सिमम फोन में है, कुछ में डाउनलोड करना पड़ता है, कुछ में इनबिल्ट है. सो वंस इट बिकम्स 10,000 स्टेप, एक मैसेज आता है कि यू हैव डन योर टारगेट. सो पर डे टारगेट इज 10,000 स्टेप. भाई राइट, कुछ चीजों के लिए दिस इज ऑल राइट, फॉर समथिंग दिस इज वेरी मच गुड, बट मोस्ट ऑफ टाइम पीपल, दे आर टीनेजर, द पीपल, द यू नो चाइल्ड एज, टीनेजर, दे डिपेंड्स ऑन देयर मूड, लाइक व्हाट दे आर वॉचिंग, राइट अमित? सो अमित, व्हाट डू यू थिंक, जब कोई टीनेजर, इफ एनी टीनेजर इज वॉचिंग समथिंग एंड लाफिंग विथ टू थ्री फ्रेंड, व्हाट डू यू थिंक, व्हाट काइंड ऑफ थिंग दे मस्ट बी वॉचिंग? मुझे पढ़ाई की चीज, लगता पढ़ाई की चीज देखते होंगे वो, कभी नहीं. नो ओके, सो वी गॉट द पॉइंट, वी शुड नॉट स्पीक लाइक दैट, बट यस, वी हैव टू केयर दैट, बिकॉज एट दैट एज, उस एज में वी आर नॉट मैच्योर, हम समझदार नहीं होते हैं. मैच्योर मीन्स समझदार बनना. एंड एंड इवन टीनेजर आर नॉट यू नो गेटिंग हिज फादर्स पॉइंट, वो अपने माता पिता की या पिता की बात नहीं मानते, राइट? सो टू गेट समबडीज पॉइंट मीन्स किसी की बात मानना और किसी की बात समझना, दोनों होता है, राइट? मानना भी समझना भी. और टू मेक समबडी अंडरस्टैंड मीन्स किसी को समझाना. हाँ, सो पेरेंट मेक देयर चाइल्ड अंडरस्टैंड, माता पिता अपने बच्चे को
समझाते को हैं। समझाते हैं। अमित या दिस ऑल वर्ड वी हैव टू यूज ओके आई वुड आस्क यू टू वॉच वन वन और टू टू सेंटेंस मेक समबडी अंडरस्टैंड इस पे दो सेंटेंस बनाओ प्लीज ओके संबंधी अंडरस्टैंड ओके डॉग हाँ आई मेक अंडरस्टैंड आई मेक अंडरस्टैंड माय फ्रेंड ओके टीचिंग टीचिंग ओके यू मेक योर फ्रेंड अंडरस्टैंड टू टीच टीच ओके मींस आप अपने दोस्तों को पढ़ाने के लिए समझाते हैं या ना और आप कुछ और कहना चाह रहे थे हिंदी में बोलो प्लीज स्पीक इन हिंदी मैं ये कहना चाह रहा था कि मतलब मेरा फ्रेंड मेरे रूम पे आता है पढ़ने के लिए उसको मैथ नहीं आता है तो वही मैथ समझाने के लिए ओके सो आई गॉट योर पॉइंट एक्चुअली आप ये कहना चाह रहे थे कि आप अपने दोस्तों को पढ़ने के लिए कहते हैं सीखने के लिए कहते हैं सो टीच मींस पढ़ाना लाइक आई एम टीचिंग यू so you can say I make my friend understand to study the math to learn the math to learn the math yeah so see while when we talk Amit जब हम बात करते हैं तो काफी चीजें क्लियर हो जाती है ऐसे माइंड में कुछ और रहता है हम यूज करते रहते हैं बट वंस वी कम अक्रॉस सी वी आर हियर फॉर अ स्पोकन क्लास सो व्हाट डू आई थिंक कि लिखना ठीक है ऑल राइट बट थोड़ा ऐसा भी क्लास हो जहाँ कुछ बातें कर लें और वी शेयर सम आइडिया वी स्पीक समथिंग उससे होता है कि हम वार्म अप हो जाते हैं थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाती है कुछ कहने का कुछ बोलने का राइट सो अमित यू मेक वन सेंटेंस मेरे को नहीं आ रहा समझ में okay. क्या बोलूं ओके सो अमित मेक अंडरस्टैंड टू हर नेफ्यू वहां पे कुछ बच्चे होते हैं आपके पास अमित मेक अंडरस्टैंड टू हर हिज नेफ्यू प्लीज डोंट मेक नॉइस होता है ना बच्चे को मना करते हैं हल्ला शोर मत करो राइट डॉक्टर मेक अंडरस्टैंड टू पेशेंट प्लीज डोंट स्लीप टिल लेट आवर Right. Teacher makes understand to a student, please come to class on right time. Okay. Right. So, right. We make understand to our friend, please learn English. Right. So, lot of time I know everything, but speaking time I forget everything. Yeah, but I now know it, I have in my mind. Yes. Every sentence, everything, but when I talking my teacher, then I got. I forget that. I forget the God Sai. That's right. Yeah. So when I speaking my friend, then I speak easily. But when I speak front of teacher, then I feel. Yeah, it happens. You know, this is why we are here. यहाँ पे practice करेंगे हम. इतने बार practice कर चुके होंगे कि confidence आ गया होगा. तो एक बार teacher के सामने बोलेंगे. When you speak once with your teacher. Later on, you are able to open your mouth. बाद में अपने आप आपको open करके बात कर सकते हो teacher से. But I have some problem. I don't know more meaning, vocabulary. Okay. That's why. Lot of time he use. I don't know
What ओके type ओके is ओके used? Okay, that's why ओके I thinking it. What is meaning? ओके ओके सो यू मीन समटाइम्स ही और सी यूज सम वर्ड दैट यू डोंट नो It's राइट advanced, एडवांस advanced. एडवांस ओके ओके I know every sentence, but think of this word. ओके ओके But डोंट वरी when I'm writing the sentence, okay. ओके डोंट वरी मैं इसीलिए मेरा जो मॉड्यूल है उसमें मैं वर्ड मीनिंग भी देता हूँ वोकैब भी देता हूँ कुछ फ्रेज इडियम्स भी देता हूँ कि कहीं कोई बोले तो आपको ना लगे कि ये चीज़ मैं नहीं जानता सो जब धीरे धीरे यू यू स्टार्ट लर्निंग तो आपको बाद में आ जाए कि ओ शी यूज टू से दिस थिंग्स एंड आई वॉज नॉट गेटिंग दैट मैं नहीं समझ रहा था राइट सो होगा धीरे धीरे होगा बट यस आई एम वेरी हैप्पी लाइक यू बोथ हैव स्टार्टेड टू से एनीथिंग एटलीस्ट मतलब अब थोड़ा थोड़ा लग रहा है कि हाँ हम इंटरेक्ट कर रहे हैं आपस में और जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वी स्टार्ट टेकिंग अ स्टेप अहेड चीजें आती रहेगी वी लर्न दैट एंड वी वर्क ऑन दैट सो दैट वी विल गेट कॉन्फिडेंस टू स्पीक राइट ठीक है अमित मेकिंग लॉन्ग ओके लॉन्ग राइट हाँ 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 केमिया प्लीज मैं लॉन्ग सेंटेंस बनाता हूँ तब मुझको दिक्कत हो जाती है क्यों दिक्कत होती है मतलब बिकॉज एंड एंड कंजक्शन कंजक्शन एंड एंड प्रॉब्लम ओके ओके आई सी डोंट नो लॉट ऑफ कंजक्शन ओके प्रीपोजिशन कंजेक्शन आर्टिकल डोंट माइंड व्हाइल स्पीकिंग आई एम टेलिंग यू इनिशियली स्पीक आउट तो जब आप बोलोगे यू विल मेक मिस्टेक तो बाद में आप उसको अच्छा यहाँ पे क्या था देन यू फाइंड यू पुट अप देयर नेक्स्ट टाइम यू बिकम परफेक्ट राइट डोंट वरी दैट मॉड्यूल आई हैव डिसाइडेड वो आपको वहां तक ले जाएगी जहां यू विश टू गो बट यू हैव टू लर्न दैट ठीक है अमित दैट्स राइट इट वॉज वेरी इंटरेक्टिव क्लास सो दिस रिकॉर्डिंग विल बी अवेलेबल और लेट मी ट्राई दी अब मैं इसको यूट्यूब पे डाल सकूँ तो क्योंकि बड़ा लंबा है 1 आवर्स का है बट इफ पॉसिबल लेट सी इफ आई कैन डू दैट यूट्यूब तो मत डालना क्यों ना हम लोगों के बीच में ही शेयर करो नो ओके जब डालेंगे जब परफेक्ट हो जाएंगे जब डालेंगे हाँ परफेक्ट व्हेन व्हेन सही आई है आई टॉकिंग परफेक्ट देन यू ओके सेंड ओके आई एनी अभी तो आई इज दैट पता नहीं आप यूट्यूब पे डाले दे रहे हो जब भी तो बाद में याद आया कि यार पहले कैसा था मैं ऐसा था नहीं नहीं वो तो मुझे पता है कि मैं कैसा हूँ ओके ओके नो नॉट एन इशू सो डू नॉट या शेयर ओके शो डोंट ओके ओके दैट्स ऑल राइट Here after 1 2 week, then ओके लेट सी विल सी अबाउट दैट राइट ठीक है अमित और हकीम इट वॉज वेरी गुड इंटरेक्टिंग सेशन सो सी यू ये रिकॉर्डिंग विथ वीडियो है या ओनली ऑडियो नहीं वीडियो जैसे हम बात कर रहे हैं दैट ऑल दोज थिंग्स विल बी रिकॉर्डेड नो शेयर हम लोग इनको भेज राइट सकते हो ओके Share ओके after 15 days, after डोंट 10 days, डोंट वरी सी when I was perfect then. इट इज आर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग वी डोंट नीड टू डू एनीथिंग दैट इज नॉट वी आर लाइकिंग राइट वी आर ह्यूमन बीइंग वी अंडरस्टैंड कंप्लीटली दिस ऑल थिंग्स राइट दिन आएगा जब डालेंगे आई हैव प्लान दिन आएगा राइट ओके बट तैयारी करो ना प्लीज डू हरी अब लेट नहीं करना अमित सैटरडे संडे कल परसों पीछे वाले सारे चीज को रिपीट करना है एक लेसन और भेजूंगा मैं अब मुझे ऐसा लग रहा है कि हाँ आप लोग पढ़ रहे हैं उसको तो मैं ज्यादा लेसन देना शुरू करूंगा फिर जल्दी आगे बढ़ेंगे राइट ओके बाय बाय सैटरडे संडे या ओके ये वीडियो जरूर ये वीडियो तो आ जाएगी ना हम लोगों के पास ये क्या होगा कि मेरे पास भी नहीं रहेगा जहां पे बात हो रही है जैसे ही एंड होगा ना तो अपने इन ग्रुप ग्रुप में ग्रुप अलेबल इन ग्रुप
या एक ग्रुप में ही रहेगा. यू कैन डाउनलोड अरे दैट. तो यू कैन डाउनलोड दैट. ओके राइट. अदरवाइज कोई दिक्कत होगा मेरे को बताना, मैं तो डाउनलोड करूंगा इसको, ओके तो आई माइट शेयर इट विथ यू. ओके ओके ओके. थैंक्स. बाय. बाय. ओके.